Hello students of class LKG. Today I will teach you sound of vowel I. I vowel का हम sound बताएंगे. तो let's now read some words with vowel I. So let's start now. Is it FIG fig, PIG pig, BIG big, PIT pit, KIT kit, HIT hit, ZIP zip, SHIP ship, TIP tip. Phonetic words IP, ZIP zip, TIP tip, DIP dip, HIP hip, LIP lip. Now IN, BIN bin, SIN sin, DIN din, WIN win, CHIN chin. Now ID, DID did, LID lid, KID kid, MID mid, HID hit. Now IT, SIT sit, PIT pit, HIT hit, LIT lit, BIT bit. Now रीड अलाउड. एक इससे बने हुए सेंटेंसेस हैं आई साउंड्स के. तो जैसे ए बिग टिन, अ बिग टिन, अ पिन इन अ बिन, अ पिन इन अ बिन, अ फैट पिग, अ फिश इन अ डिश. तो क्लास ए की एक्सरसाइज है. लुक एट द पिक्चर्स एंड ट्राई टू कंप्लीट द स्पेलिंग्स. द फर्स्ट वन इज़ डन फॉर यू. इस पिक्चर को देखना है और इसमें ना कंप्लीट करनी है इनकी स्पेलिंग्स. तो वन डन हो रखी है पहले से ही. तो IP है, तो ऐसे ये वाला देखना है. तो ये क्या हो गया, ZIP जिप. ठीक है. अब ये शिप है तो SHIP. तो इनसे मिलाकर हमें वर्ड बनाना है. जैसे ये क्या है, पिग. तो यहाँ क्या लिखेंगे, पिग, PIG पिग. ना ये क्या है, फिग, FIG फिग. ठीक है क्लास. तो ऐसे ही ये दूसरा है. तो ये क्या है, पिन. नाउ ये आपकी टिन, ये किट, ये पिट, ये निव, ये बिव, ये किड, ये लिड. क्लास ऐसे ही आपको ये करने हैं. थैंक यू फॉर वॉचिंग.